चल फिर ओवन में करे चॉकलेट मेल्ट। हाँ जल्दी कर, मेरे से रहा नहीं जा रहा। चल मैं खोल रही हूँ इसे, अरे एक पीस खा ले। अरे तू पूरा केक खा ले, लेकिन जल्दी कर। देख सारी चॉकलेट अब मैंने बाउल में डाल दी। चल अब साइड हो, मैं मेल्ट करूंगा इसको। ओए ये क्या, सारी चॉकलेट जल गई। ये देख बहुत ही जली हुई स्मेल आ रही है। ये क्या हो गया, अब हमारा केक नहीं बनेगा क्या? अरे बन जाएगा, हम ये वाली चॉकलेट यूज कर सकते हैं, एक जुगाड़ था मेरे पास। क्या यार, लेकिन ये चॉकलेट ज्यादा बढ़िया थी। अरे कोई बात नहीं, अभी देख मैं केक को पलटता हूँ, देख कितना बढ़िया लगेगा। ये देख, ओ ये क्या, आधा इसी में रह गया। हाँ ये क्या कर दिया तूने, सारा केक खराब कर दिया। अरे खराब नहीं हुआ, आधा आधा हो गया, ये वाला मेरा, ये वाला तेरा। क्या यार, कैसा केक बनाया तूने, अब ऐसे खाना पड़ेगा क्या? अरे यार खा ले, ला चॉकलेट मेरे को भी दे, मैं चॉकलेट डाल के खाता हूँ। उससे बढ़िया लग रहा है डेयरी मिल्क वाले से। अगली बार ना मैं टाइमर लगाऊंगी ओवन का।